हम लोग ट्रेन में चढ़ चुके हैं, भैया ने कि मैं ट्रेन में चढ़ चुका हूँ और मैंने ली एक चाय मनमाड़ जंक्शन से और ट्रेन हमारी चल चुकी है। और गाइस हम लोग चाय का एंजॉय कर रहे हैं काफ़ी। और मेरा पहला व्लॉग है, अगर आप लोगों से कुछ मुझसे कोई गलती हो गई उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। सो गाइस फाइनली हम लोग मनमाड़ पहुँच चुके हैं। हमारी ट्रेन खड़ी हुई है पुष्पक एक्सप्रेस। हम इसी से सफ़र कर रहे हैं, जा रहे हैं मुंबई। बाकी का वीडियो आगे मिलेगा आप लोग को। Give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.